गाइस इस वीडियो को लास्ट तक देखना, हंसी नहीं रुकेगी आपका। देखिए वीडियो। डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। यार पप्पा तू का करत हो? कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो। आगे वो अरे वहाँ का यार हमरे भी कहाँ साइड। अरे तुम यहाँ आओ, यहाँ आओ। टोपियाँ नहीं से कोई पैसा। अरे तो कम से कम है तो शांत रहा करो। आया है यार। कौन सा खांसी है भाई? इनका खुद नहीं खांसी है। इधर आओ, इधर आओ, बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा यार। आओ का बताई यार, ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना एकदम से चुपान रहा। अरे यार, इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे बाबा उतरो यार। अरे ऊपर कहाँ चले गए हो यार? जैसे बहुरान हो तू। खसिया हुए, खसिया नहीं, चलो ऊपर, चलो ऊपर, चलो चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ अंदर घुस लो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ भाई। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? पीछे का पड़ा। अरे यार, कहाँ से आई गई खसिया यार? हमने आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो, आपको बैठो। एकदम से यार का बहुरान एकदम से। अस्पताल में खुदा नहीं खांसी बना लीजिए, एकदम दिमाग खराब कर आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब बाहर निकालो। हम अन्य माफ कह के बाहर निकालो। लेटो यार तुम यार। यार डॉक्टर साहब पकड़ को कि ना पकड़ को, एकदम पागल। अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान की है। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। यार कौन है? कहाँ निकाल? छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहाँ गए बप्पा? अरे यार, उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। नीचे मत चलो, नीचे मत चलो डॉक्टर। कहाँ है?